हिम्मतगढ़ जंगल के एक पेड़ पर एक कौवा रहता था। पेड़ के नीचे घास पर एक मोर रोज आकर अपने पंख फैलाकर नाचता था। उसे देखने के लिए जंगल के कई जानवर वहां आते थे और खुशी खुशी देखते थे और तालियां बजाते थे। कौवे को बड़ी जलन होती थी और वो सोचता था कि मोर बड़ा घमंडी है और कौवे को दिखाने के लिए रोज उसके घर के सामने नृत्य करता है। उस दिन भी मोर आकर नाच रहा था। जब कौवे की आंख खुली और मोर को देखकर उसे गुस्सा आया। सोचा, ये फिर से आ गया, मुझे दिखाने के लिए रोज यहाँ मेरे आंखों के सामने नाचता है। घमंडी कहीं का, इसका घमंड तो तोड़ना पड़ेगा। मैं भी उसको दिखाऊंगा कि ऐसे नाचना कोई बड़ी बात नहीं है, मैं भी ऐसे ही नाच सकता हूँ। तो कौवा अपने मम्मी पापा के पास गया और कहा, मम्मी पापा, मुझे मोर बनना है और सबको नाच दिखाना है और वाहवाही लेना है। मम्मी पापा हंस पड़े और कहा, ये नामुमकिन है बेटा, मोर अपना काम कर रहा है, तुम्हें जो काम आता है वही करो और नाम रोशन करो। किसी के जैसा क्यों बनना है, अपना पहचान खुद बनाओ। कौवे ने बोला, मुझे उससे दिखाना है कि मैं उससे कम नहीं हूँ, मुझे मोर को हराना है। मम्मी ने कहा, हार जीत की भावना निकाल दो, प्रतिशोध की भावना लेकर कोई आगे नहीं बढ़ सकता। अपना काम बेस्ट करो, तुम्हें भी सब प्यार करेंगे। लेकिन कौवा को बात समझ में नहीं आई और वो गुस्सा होकर जंगल के एक कोने में जाकर बैठ गया। तभी उसका गोराया दोस्त ने उसे देखा और पूछा, क्या हुआ दोस्त, इतने उदास क्यों हो? कौवे ने कहा, मोर अपने आप को समझता क्या है, ऐसा क्या कर लेता है कि लोग उसकी वाहवाही करते हैं। मैं भी वही कर सकता हूँ, बस अगर मैं उसके जैसा दिखने लग जाऊँ तो। गोराया ने सलाह दी, अगर तुम मुझे मोर के पंख ला कर दे सकते हो तो मैं उन पंखों को तुम्हारे शरीर में सी सकता हूँ। क्या इससे तुम्हारी कोई मदद होगी? ये सुनकर कौवा खुश हो गया और अगले दिन जब मोर नाच खत्म करके घर लौट रहा था तब उसका पीछा किया और मोर के घर तक पहुँच गया। वहाँ उसे बहुत सारे मोर पंख पड़े हुए मिले तो हर रोज़ कौवा वहाँ जाने लगा और मोर के पंख लेकर गोरैया को देने लगा। जब बहुत सारे पंख इकट्ठे हो गए, गोरैया ने कौवे के शरीर में एक एक करके सारे पंख सी दिए और उसके बाकी शरीर में नीला रंग पोत दिया। कौवा घमंड से फूल गया और कहा, अब मैं मोर बन गया और नाच, वो कौन सी बड़ी बात है। अब मैं मोर को दिखाऊंगा कि मैं भी उससे कम नहीं हूँ। अगले दिन जब मोर आया और नाचने लगा और आसपास के जानवर और पक्षी उसका नाच देखकर झूमने लगे, तभी मोर पंख पहनकर कौवा वहाँ आया और नाचने लगा। सारे लोग उसे देखकर दंग रह गए और फिर हंसने लगे। कौवे को बड़ा गुस्सा आया। कहा, तुम सब मोर को देखकर तालियां बजाते हो और मुझे देखकर हंस रहे हो, ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। तभी जंगल की नानी बकरी सामने आई और कहा, बेटा तुम कौन हो? चेहरा कौवे का और शरीर मोर का, कोई नया जानवर हो क्या? कौवे ने कहा, मैं मोर हूँ, मोर। बकरी नानी ने कहा, तुम मोर नहीं चोकर लग रहे हो। कौवे को बहुत गुस्सा आया और कहा, मैं ये साबित करके रहूँगा कि मैं मोर ही हूँ। अगले दिन जब मोर आया और नाचने लगा तभी एक हिरनी, एक कोयल, एक चील और बहुत सारे बंदर वहाँ आ गए, लेकिन किसी ने भी तालियां नहीं बजाई, क्योंकि मोर तो अपने मस्ती में नाचता है तो उसे कुछ फर्क नहीं पड़ा। आसमान में बादलों को देखकर खुशी से झूम झूम कर नाचा वो, और तभी वहाँ मोर पंख पहनकर कौवा भी आया और कौवा भी नाचने लगा। और आज कौवे को देखकर सब लोग तालियां बजाने लगते हैं और उसे घेर कर झूमने लगते हैं। एक बंदर ने तो धक्का मार के मोर को कोने में धकेल दिया।
मोर अचंभित होकर जाने लगता है। तभी बारिश होने लगती है और बारिश में भीगकर कौवे के शरीर से नीला रंग निकल जाता है और अब कौवा कौवा ही दिखने लगता है। उधर अपने मस्ती में मोर नाच रहा था। बारिश में सब लोग कौवे को अकेला छोड़ के मोर को देखने लगे। कौवा गुस्सा होकर सबको रोका और पूछा, रुको, कहाँ जा रहे हो? तुम सब बड़े नमक हराम हो। तुम हिरनी चाची, तुम्हारे पैरों में मैंने कितने तेल मालिश की ताकि तुम मेरे लिए तालियां बजाओ। और तुम कोयल भाभी, तुम्हारे अंडों पर कितने घंटे बैठने का वादा किया था मैंने। और तुम न्योले अंकल, कितने सांप का बिल का एड्रेस मैंने तुम्हें दिया है ताकि तुम तालियां बजाओ मेरे लिए। लेकिन तुम लोग मुझे धोखा देकर फिर से घमंडी मोर को देखने चले गए। तब बकरी नानी ने कहा, बेटा, ताली तो तुम्हारे लिए सबने बजाई थी, लेकिन सच सच होता है और झूठ झूठ। एक न एक दिन सच को तो सामने आना ही है। कौवे ने बोला, मोर घमंडी है, रोज अपने सुंदरता मुझे दिखाता है जलाने के लिए। मुझे उसका घमंड तोड़ना था। मोर ने कहा, मुझे तो पता ही नहीं कि तुम मुझे देखते हो। मैं तो आसमान में बादलों को देखकर खुशी से नाचता हूँ। बकरी नानी ने कहा, मोर घमंडी नहीं है, उसे भगवान ने ही ऐसा बनाया है और नाच उसका हुनर है। वो अपने मस्ती में नाचता है, किसी को दिखाने के लिए नहीं। जलन तुम्हें हुई, तुमने उसे गलत समझा। जलन के मारे किसी और का चोला पहन लिया तो खरीदी हुई शाबाशी मिल भी जाए, लेकिन सच एक न एक दिन सामने आता ही है। इस दुनिया में हर किसी की ज़रूरत है, हर कोई अनोखा है, हर किसी के पास कोई न कोई हुनर है। इसीलिए किसी और की पहचान छीनने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे पास भी कोई हुनर होगा, ढूंढो उसे। कौवे को अब अपनी गलती समझ में आ गई और अपने हुनर की खोज में लग गया।